नमस्कार, मैं सृष्टि जैन। सोचिए जरा, आपका नन्हा सा बच्चा खांसी से जूझ रहा हो, आप डॉक्टर के पास ले जाते हैं। वो एक साधारण सा कफ सिरप लिखते हैं। बच्चा दवा पीता है और अगले ही दिन वो हमेशा के लिए सो जाता है। ये कहानी नहीं बल्कि दर्दनाक हकीकत है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की, जहाँ पिछले 15 दिनों में 6 मासूम बच्चे किडनी फेलियर से मर चुके हैं, जिसकी वजह है एक जहरीला कफ सिरप जो DEG से भरा था। राजस्थान के सीकर में भी एक 5 साल का बच्चा इसी सिरप से जान गंवा चुका है। लेकिन सवाल यह है कि क्या आपका घर का कफ सिरप भी मौत का पैगाम लेकर आया है? आज हम इस वीडियो में इसी पर विस्तार से चर्चा करेंगे। लोगों की जान इतनी सस्ती क्यों समझी जाती है? एक तरफ कंपनियां मुनाफे के चक्कर में जहरीले केमिकल्स मिला देती हैं बिना किसी डर के, तो वहीं दूसरी तरफ सरकारें जांच के नाम पर कमेटियां बना देती हैं, लेकिन सजा वो सिर्फ कागजों पर कट जाती है। क्या ये मौतें सिर्फ दुर्घटना है या फिर सिस्टम की एक नाकामी है, जहां रेगुलेटरी बॉडीज सो रही हैं, जहां फ्री मेडिसिन स्कीम में भी जहर घुस आता है? साल 2023 में ही CDSCO ने 500 से ज्यादा दवाओं पर चेतावनी दी थी, लेकिन अमल हुआ 0%। क्या हमारी जानें इतनी सस्ती हैं कि एक फेल्ड सैंपल पर भी एक्शन नहीं हो? 24 अगस्त को पहला केस यहाँ सामने आया, बच्चे बुखार और खांसी से पीड़ित थे। लोकल डॉक्टरों ने कोल्ड्रिप और नेक्स्ट्रो DS नाम के 2 कफ सिरप बताए। बच्चे दवा पीते ही ठीक लगी, लेकिन 2-3 दिन बाद हालत बिगड़ गई। टॉयलेट बंद होना, उल्टी, सूजन और फिर किडनी फेल हो गई। 7 सितंबर को पहली मौत हुई। 26 सितंबर तक 6 बच्चे और सब 5 साल से कम उम्र के इस दुनिया से चले गए। किडनी बायोप्सी रिपोर्ट ने खुलासा किया है कि सिरप में ग्लिसरीन की जगह जहरीली DEG मिला दी गई थी। ये वो केमिकल है जो एंटी फ्रीज में यूज होता है और शरीर में घुसते ही किडनी को नेस्तनाबूद कर देता है। इसकी वजह है कि मैन्युफैक्चरिंग में लापरवाही हुई है, स्वीटनर में प्रॉब्लम हो गई और DEG बदला गया। जिला कलेक्टर शैलेंद्र सिंह ने तुरंत इस पर एक्शन लिया। दोनों कफ सिरप को जिले भर में बैन कर दिया गया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ICMR और NCDC की टीम भेजी, सैंपल कलेक्ट किए गए। लेकिन चौंकाने वाली बात ये रही कि मध्य प्रदेश के डिप्टी CM ने कहा कि ये मौतें कफ सिरप की वजह से नहीं हुई है। वहीं डॉक्टर साफ कह रहे हैं कि बिना मेडिकल एडवाइस के बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल ना दें। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स भी यही कहती है कि 6 साल से कम उम्र के बच्चों को ये दवाएं नुकसान ही पहुंचाती हैं, बल्कि फायदा नहीं। अब राजस्थान की बारी है, जहां सीकर जिले के खोरी गांव में 5 साल का नीतीश वर्मा खांसी से तड़प रहा था। 19 सितंबर को CSC चिराड़ा से फ्री मेडिसिन स्कीम के तहत डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड वाला कफ सिरप मिला। शाम को दवा दी, सुबह बच्चा कोमा में चला गया। अस्पताल पहुंच के बच्चे की मौत हो गई। ये सिरप जिस फार्मा ने बनाया था, राजस्थान मेडिकल सर्विसेज कॉर्पोरेशन को सप्लाई किया जाता था। लेकिन डरावनी हकीकत है कि पिछले 2 सालों में इस सिरप के 40 सैंपल क्वालिटी टेस्ट में फेल हो चुके हैं। भीलवाड़ा, सीकर, भरतपुर, अजमेर, उदयपुर हर जगह फेलियर है। फिर भी ब्लैक लिस्ट होने के बाद रीइंस्टेंट हो गया। पहले ही 22 सितंबर को भरतपुर के बयाना में 2 साल का सम्राट जाटव इसी सिरप से मर भी चुका था। उसके बाद 8 और बच्चे भी इससे बीमार पड़े। उल्टी होना, चक्कर आना, बेहोशी होना। एक डॉक्टर ने तो पेरेंट्स को भरोसा दिलाने के लिए खुद भी सिरप पी लिया और 8 घंटे के बाद कार में वो बेहोश हुए। राजस्थान सरकार ने 22 बैच बैन कर दिए हैं। 1.3 लाख बोतलों का रिकॉल ऑर्डर किया और 3 सदस्यीय कमेटी बना दी जांच के लिए। लेकिन सवाल वही है कि इतनी बड़ी लापरवाही आखिर क्यों? ये पहली बार नहीं है। साल 2022 में भी गोबिया में 70 बच्चे इंडियन कफ सिरप से मरे हैं। आपको बता दूं, WHO ने अलर्ट जारी किया था। भारत फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहलाता है, लेकिन क्वालिटी कंट्रोल कहाँ है? CDSCO ने हाल ही में 35 अनअप्रूव्ड कफ सिरप बैन किए हैं, लेकिन फैक्ट्रियों का 36% स्टैंडर्ड्स फॉलो ही नहीं करता। दोस्तों, ये मौका सिर्फ नंबर नहीं है, बल्कि टूटे हुए परिवारों की कहानी है। क्या हम इंतजार करेंगे कि अगली क्रांति कब हो? याद रखें, खांसी पर सिरप ना दें, डॉक्टरों से सलाह लेकर ही कोई भी आगे दवाई दें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।